पूरी बॉडी में खुजली हो रहा है। गर्मी के कारण होगा, लो पाउडर लगा लो। ओ यार हाँ, ठंडक महसूस हो रहा है। ये कैसा पाउडर है जिससे ठंडक महसूस होता है? अरे होला है। थोड़ा सा अंदर डाल देता हूँ, साल से भी धुआं निकल रहा है। सर से भी धुआं अब कहाँ डालूं? के अंदर भी आइडिया, डाल देता हूँ। कट्टे के अंदर भी डाल देता अबे, हूँ। टैंक के अंदर घुस दिया। एक काम करता हूँ, पूरी बॉडी में डाल देता हूँ। ये भी डाले ठंडा ठंडा कूल कूल। मम्मी बोल। क्या